हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। सोचिए, आप एक ऐसे परिवार से हैं जहां खाने पर आफत हो, लेकिन फिर भी उच्च शिक्षा ले रहे हैं। लेकिन एक दिन अचानक से आपको मालूम हो, सरकार की ओर से दी जा रही जिस सुविधा का इस्तेमाल आप कर रहे हैं, अब उसके लिए आपको चार्ज देना होगा, पैसे देने होंगे। जेएनयू में कुछ ऐसी ही स्थितियां बनी हुई हैं। ऐसे में हंगामा होना तो तय था। जेएनयू में फीस बढ़ोतरी पर हंगामा मचा हुआ है। दरअसल जेएनयू में 40% स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके परिवार की आय 12,000 रुपए प्रति माह से भी कम है। फीस में बढ़ोतरी का मतलब है कि 40% छात्रों को अपनी शिक्षा आधे में ही छोड़नी पड़ सकती है। हॉस्टल फीस कम करने पर अड़े छात्र। जेएनयू में थमा नहीं बवाल, अखिलेश ने उठाई आवाज। कहा, छात्रों की शांतिपूर्ण मांगों पर शक्ति का प्रयोग निंदनीय। फीस को 3 गुना कर देना भविष्य के साथ नाइंसाफी। ये भीड़ नहीं, भीड़ तंत्र नहीं, भेड़ चाल नहीं, बल्कि जेएनयू में पढ़ रहे छात्रों का रोष आक्रोश है। सरकार के उस फैसले के खिलाफ पनपा असंतोष है, विरोध है, डर के साए में जाती जिंदगी का बेहद खौफनाक एहसास है। इसलिए सब के सब सड़क पर उतर आए। खुले विचारों का किला जेएनयू को केंद्र सरकार की ओर से फीस बढ़ोतरी के बाद उनके दिल में विचार आया। विचार जाहिर करने का तरीका यही है, मांग बस यही है। फीस में हुए इजाफे को वापस लेने की छात्र मांग कर रहे हैं। The administration is not taking students' concerns into consideration, and no student union has been represented. It has not been consulted, and VC has clearly refused to arrange even a single meeting with the students. So what are the main issues like hike and all that? What are the Yeah, so there have been a lot of changes that have been unilaterally proposed and implemented, and they are proposing to deduct. They are proposing to hike the mess fees, and they are going to the salaries of the mess sanitation workers and also the helpers, the cooks. Everything will be added to the mess bill. Even the utility charges, water, electricity, and room rents are also going to be increased. So there is like at multiple levels the students will be at the receiving end. ये जान लीजिए, जेएनयू में 40% स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके परिवार की आय 12,000 प्रति माह से भी कम है। फीस में बढ़ोतरी का मतलब है कि 40% छात्रों को अपनी शिक्षा आधे में ही छोड़नी पड़ सकती है। अब तक यहाँ पढ़ने वाले छात्रों से मेस के लिए सिक्योरिटी फीस 5500 रुपए ली जाती थी, जिसे अब बढ़ाकर 12,000 कर दी गई। इसके अलावा अब तक सैनिटेशन और मेंटेनेंस के लिए शुल्क नहीं लिए जाते थे, लेकिन अब इसके लिए 1700 रुपए प्रति माह का शुल्क देना होगा। बिजली और पानी का भी अभी तक चार्ज नहीं लगता था, मगर अब इस्तेमाल के मुताबिक बिल का भुगतान करना होगा। जेएनयू में स्टूडेंट्स को हॉस्टल के सिंगल रूम के लिए 20 रुपए प्रति महीना देना होता है, लेकिन इसे 600 रुपए प्रति महीना कर दिया गया है, जबकि 2 लोगों ने एक साथ रहने पर कमरे की फीस 10 रुपए प्रति माह लिया जाता है, जिसे बढ़ाकर अब 300 रुपए प्रति माह कर दिया गया है। जेएनयू के नए मैनुअल के मुताबिक अब विजिटर्स को रात 10:30 के बाद हॉस्टल से निकलना होगा। इसके अलावा लड़कों के कमरे में किसी लड़की या फिर लड़की के कमरे में किसी लड़के की एंट्री पर रोक होगी। हॉस्टल के नियमों का पालन न करने पर 10,000 रुपए के फाइन का भी प्रस्ताव है। सरकार का तर्क बस उतना है कि 19 साल बाद फीस में बढ़ोतरी की गई है, ये भार तो छात्रों को उठाना ही पड़ेगा। लेकिन इस दर्द को तो समझना होगा। उस यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले कई छात्र ऐसे होंगे जिनके सिर पर पिता का हाथ नहीं है, अपनी जिम्मेदारी उन्हें ही उठानी है। कई छात्र ऐसे हैं जिन पर परिवार की जिम्मेदारी भी होगी। 7,000 रुपए जब मंथली देने होंगे तो सोचिए कहां से लाएंगे। कई ऐसे छात्र भी हैं जिनके सपनों का सहारा सिर्फ जेएनयू ही पूरा कर सकता है, लेकिन दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में इस बात को भुला दिया गया है। इसलिए हजारों की संख्या में छात्र सड़क पर उतर आए। सियासत भी अपने ही अंदाज में मोदी सरकार का विरोध कर रही है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ट्वीट कर लिखा है,
जेएनयू में अप्रत्याशित फीस बढ़ोतरी और बंदिशों के खिलाफ छात्रों की शांतिपूर्ण मांगों पर शक्ति का प्रयोग निंदनीय है। फीस को एक साथ लगभग 3 गुना कर देना छात्रों के भविष्य के साथ नाइंसाफी है। जिनके बच्चे हैं वो जानते हैं कि आज के तंग हालातों में पढ़ाई का खर्चा उठाना कितना कठिन है। अखिलेश की बात को सियासत से ऊपर उठकर सुनना चाहिए। ये इन छात्रों का दर्द है जो हद से गुजर गया है तो हंगामा मच गया है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।